आज हम कर रहे हैं साउंड इफेक्ट चैलेंज। सो गाइस ये बहुत ही अच्छा चैलेंज होने वाला है। इसके अंदर बेसिकली हमारे पास चिट्स होंगी फॉर्स की फॉर्मेटिंग। सो हम लोग अपने मुंह से उस आवाज निकालेंगे और सामने वालों को गेस करनी पड़ेगी। कुछ लोग गेस किया वो जीतेगा। दैट्स सो सिंपल। तो रॉक पेपर सीजर करते हैं। ताकि तो पहला करें रॉक पेपर सीजर शू। रॉक पेपर सीजर। मरीना अब जीत चुकी है तो वो मुझे गेस करवा बताओ क्या डिसाइड करना है। तो मुझे गेस कराओगी। ओके उल्टा हो गया। तो ये मैं पिक कर रही हूँ। आई होप आसान आए। अच्छा मैं कैमरा मैन को दिखाई सकती हूँ या आपको उसमें शो हो रहा होगा। ये आएगा मैं अजीब है। 2 words we got it let's start। हंसना शांति का कौन इस तरह। अच्छा ओके हंसने दो परसों कुछ और कहो। लाभ ठीक है। लाभ सही है। अरे कहना क्या चाहते हो? बहुत बड़ा जंगल। टाइमर अप। इट्स मॉन्स्टर लाफ। इतना बड़ा क्यों होता है मॉन्स्टर। सो गाइस मरीना को यहाँ पॉइंट नहीं मिलता एंड दिस गोज देयर। सो नाउ मरीना की टर्न है जो मुझे किस करना है। कैमरा मैन साथ कुछ डिस्कस कर लें। ढूंढ भी लो मैं नहीं देख रही। नहीं देख रही। क्या है मैं बता दूं तुम्हें क्या है। रुक वाओ तो बाद में जाएंगे ना। चलो 1 ठीक है 2 3 गो। क्या किसी आवाज निकालनी है। ओके नहीं करना। टिंग टोंग बेल डोर बेल। यस पॉइंट वन जरूर लिया। सो इस मेरी बारी है। ओके जब मैं कहूँ तब ऑन करना। ओके ला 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 दिस वन। ओके वेट अस्तगफिरुल्लाह स्टार्ट कर दो। इट्स दिस यार। हाँ वुल्फ सही है। एक पॉइंट मिल जाएगा। वुल्फ साउंड इट्स ग्रेट। देखा आई वाज सो परफेक्ट इन दिस यार। गो ऑन मरीना। अरे माफ नॉट अ जानवर। क्या मजा है। लेट्स सी। तो छुप के देख रही है। क्या है अब किसी में फिर गिली रुखसार गई। बड़ी मुशक्कत हो रही किसी को समझने में। ऐसे गेस कर ऑन। बताओ जल्दी। आवाज निकालनी जल्दी। टाइम कम हो जाए। धक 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 हार्ट बीट। मेरी ट्रेन गाइस मीटर वेट। मैं तो कोई भी पिक कर लूंगी आराम से। शो वेट। ओह इट इज इजी किचू कर लेगी। वो देखो तो स्टार्ट। हाँ हिचकी राइट। हिकअप्स था तो इट्स राइट। पॉइंट मिल जाता है। मेरा की टर्न गो। मेरे दो मैंने एक उठानी है। ना ये जुनू राइट इज ऑलवेज राइट। राइट सब राइट। अगर तू उठ के गई तो अगर उठ के गई मरीना नहीं माफी नहीं मिलेगी। ओके 1 2 3 गो स्टार्ट। डॉगी डॉग इतना आसान। आई गॉट 3 पॉइंट्स। इट मेरी टर्न है। मैं अच्छा लोग मैं भी चुनूंगी। मो नहीं है। मो इसकी मजीद ही बचपन में पता यार। ओके दिस इज इजी। ये शायद किच्चू को आ जाए बिकॉज मैंने किच्चू को बस छोड़ ही नहीं दे सकती। सुनो ऑन है ना। ओके गुड। इससे पहले भी एक वर्ड है। नहीं किसी और का है। हम कोई मंदिर का घंटा है कि कोई भी आके बजा जाता है। जल्दी ना
It's 3-3. अगर मैंने गेस किया तो मैं जीत जाऊंगी. अगर मैंने गेस कर लिया किचू आ रही है ना फ्रेम में. किचू नीनू. गाइस जब तक आप लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें हमारे चैनल्स को. हम बहुत अच्छे और चैनल्स बनाएंगे. ट्रैवल व्लॉग बनाने वाला है वेरी जल्द. ओके 1 2 3 गो. हनी बी बजर. कहीं मैं जीत गई हूँ. मेरी बारी में बहुत आसान है. देखिए कह दिया मॉन्स्टर में कैसे गेस करती देखो. तो बड़ा मॉन्स्टर. तुम्हें टाइगर तो मुझे ना एक बंदा बताती हूँ उससे गेस कर लेती. क्या बंदा बताती मैं तुम्हें. मैं आपको बताऊंगी कौन बंदा इसके बाद. नहीं यार गेम में साउंड था तो मुझे इसमें मजा आया. फिर मैंने कहा था मैं कर लूंगी बिकॉज जब एडिट करती हूँ तो मेरे से बहुत साउंड इफेक्ट्स मैंने सुने थे तो वो आ जाते हैं. इसलिए नाम नहीं पड़े. सो गाइस आप लाइक करें हमारे चैनल को, सब्सक्राइब करें, कमेंट करें, शेयर करें और स्प्रेड भी करें. हम बहुत जल्दी अच्छे ब्लॉग्स और भी लाएंगे इंशाल्लाह. बहुत अच्छे मिलेंगे. किस बात की स्टे होम. यार कोविड निकल गया. स्टे सेफ, स्टे होम, स्टे ट्यून. स्टे ट्यून एंड बेल आइकन को प्रेस कर दें. दबाएं कि जब हम आप लगाया करें नोटिफिकेशन आपको मिलना करे. ठीक है. सो